आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं नोकिया 6 का, जो कि इंडियन रिटेल यूनिट है। देखेंगे इसका क्विक रिव्यू। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि इसी वीडियो के लास्ट में है आपके लिए इसी फ़ोन का गिव अवे। तो चलिए स्टार्ट। 6 का प्राइस इंडिया में रखा गया है 14,999 रुपये और ये एक्सक्लूसिव अवेलेबल है अमेजन पे। तो ये आप देख सकते हैं नोकिया 6 का बॉक्स का फ्रंट साइड और ये है इसका बैक साइड, जहाँ पे है मेंशन कुछ की फीचर्स। चलिए हम देख लेते हैं क्या क्या की फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है नोकिया 6। ये आपको मिलेगा एंड्रॉयड 7.1 मीन्स नोगट के साथ में। यहाँ यूज़ किया गया है एल्यूमिनियम बॉडी, 4G वोल्टी सपोर्ट करता है। यहाँ आपको मिलता है 3 GB का रैम, 32 GB का इंटरनल स्टोरेज, जिसको आप माइक्रो SD कार्ड के थ्रू और बढ़ा सकते हो। लेकिन यहाँ पे आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलेगा। कैमरे की बात करते हैं तो रियर कैमरा आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का और फ्रंट कैमरा आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का। 64 बिट ऑक्टा-कोर प्रोसेसर पे काम करता है, जो कि है स्नैपड्रैगन का 430। नीचे की तरफ चलते हैं तो यहाँ लिखा है 5.5 इंचेस का फुल HD डिस्प्ले, जो कि है IPS पैनल। इसके अलावा यहाँ पे आपको साउंड के लिए दिया गया है डॉल्बी एटमॉस साउंड। तो ये है बॉक्स पे मेंशन सारी चीज़ें। चलिए कर लेते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं कि इसका परफॉर्मेंस हमें कैसा देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हमें देखने को मिला है ये फ़ोन, जो कि हमारे पास है सिल्वर कलर में। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिल्वर कलर में आपको मिलने वाला है ब्लैक कलर का फ्रंट और सिल्वर कलर का बैक। चलिए मैं इसका फ्रेम को रिमूव कर देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं नोकिया 6 का लुक। यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिज़ाइन की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन हमको देखने को मिलता है और ये आपको दिया गया है पूरी स्क्वायर शेप में। बैक में करते हैं तो यहाँ पे भी आपको एक अच्छा बैक पैनल देखने को मिल रहा है। ऊपर की तरफ दिए गए हैं कुछ एंटीना बैंड्स के डिज़ाइन, नीचे की तरफ भी आपको वो मिलता है और ये काफ़ी सॉलिड बॉडी के साथ में हमको देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करते हैं इसके बिल्ड इन क्वालिटी की, तो ऑब्वियसली बहुत ही अच्छी बिल्ड इन क्वालिटी के साथ में देखने को मिलता है और इस फ़ोन को हाथ में रखने का जो फील है वो अमेजिंग है। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि हम नोकिया 3, नोकिया 5 को देख चुके हैं, लेकिन उनमें आपको ऐसा बिल्ड इन क्वालिटी देखने को नहीं मिलता है जो कि आपको नोकिया 6 में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ नोकिया 6 के फर्स्ट इंप्रेशन की, तो वो काफ़ी अमेजिंग है। तो चलिए एक बार रखते हैं इसको साइड में और देखते हैं कि बॉक्स में और क्या क्या चीज़ें आपको साथ में देखने को मिलती हैं। तो ये है वो एसेसरीज जो कि आपको मिलने वाली है नोकिया 6 के साथ में। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये है सिम इजेक्टर टूल। उसके बाद है क्विक स्टार्ट गाइड। यहाँ पे आपको एक डेटा केबल देखने को मिलेगा जो कि है माइक्रो USB। उसके बाद देखने को मिलता है ये ट्रैवल एडेप्टर। बात करें इसके आउटपुट की तो ये है 5 वोल्ट एंड 2 एम्पियर। और उसके बाद देखने को मिलेंगे एक बेसिक से ईयरफोन, जो कि इन ईयरफोन्स नहीं है, एक नॉर्मल से ईयरफोन है। तो चलिए रखते हैं एसेसरीज को साइड में और चलते हैं फ़ोन की तरफ। तो ये है नोकिया 6। इसके डिज़ाइन और बिल्ट इन क्वालिटी की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन और सॉलिड बिल्ट इन क्वालिटी के साथ में हमको ये फ़ोन देखने को मिलता है। चलिए ले लेते हैं इसका फिजिकल ओवरव्यू और फिर करेंगे हम इस फ़ोन को ऑन। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये फ़ोन अवेलेबल है सिल्वर कलर में। यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा स्पीकर, ये है फ्रंट कैमरा। नीचे की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी कैपेसिटिव टच बटन्स। इसके अलावा यहाँ पे आपको बीच में मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर। करते हैं साइड में तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा वॉल्यूम अप डाउन की, एक पावर की। करते हैं इस साइड तो यहाँ पे है सिम ट्रे, जो कि हाइब्रिड सिम स्लॉट है। अगर आप चाहें तो 2 सिम कार्ड लगा सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड। नीचे की तरफ चलते हैं तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा एक चार्जिंग पोर्ट, जो कि है माइक्रो USB। साथ में दिया गया है प्राइमरी माइक और ये हैं स्पीकर। करते हैं ऊपर की तरफ तो यहाँ आपको देखने को मिलता है 3.5 जैक। ये है एंटीना बैंड्स के डिज़ाइन। करते हैं बैक की तरफ तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा रियर कैमरा। इसके बाद है LED फ्लैश और यहाँ की गई है नोकिया की ब्रांडिंग। और यहाँ आप देख सकते हैं एंटीना बैंड्स का डिज़ाइन आपको ऊपर से नीचे की तरफ देखने को मिल जाएंगे। तो ये है कंप्लीट नोकिया का फिजिकल ओवरव्यू। चलिए फ़ोन को ऑन कर लेते हैं और देखते हैं कि इसका परफॉर्मेंस हमें कैसा देखने को मिलता है। तो जब तक ये फ़ोन ऑन होता है हम देख लेते हैं इसके क्विक स्पेक्स। नोकिया 6 आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 430 चिपसेट के साथ में। यहाँ आपको मिलेगा 3 GB का रैम, 32 GB का इंटरनल स्टोरेज, 5.5 इंचेस का फुल HD IPS डिस्प्ले आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ये ड्यूअल सिम फोन है, लेकिन हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है। कैमरे की बात करें तो 16 मेगापिक्सल रियर और 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरे के साथ में आपको ये मिलता है। 3000 mAh का बैटरी है। इस फ़ोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर, साउंड के लिए डॉल्बी एटमॉस साउंड और NFC चिप देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नोकिया 6 ऑन हो चुका है और ये है इसका होम स्क्रीन। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले देखने को मिलेंगी कुछ ऐप, जिसमें कि है प्ले स्टोर और अमेजन की कुछ एप्लीकेशंस भी इंस्टॉल की गई हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका यूज़र इंटरफेस। यहाँ पे आपको मिलता है स्टॉक एंड्रॉयड। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले क्वालिटी की। तो आपको बता दें इसमें आपको मिलता है 5.5 इंचेस का फुल HD डिस्प्ले, रेजोल्यूशन है 1080 पिक्सल्स पे। और बात करें हम डिस्प्ले की परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं
कि अच्छा डिस्प्ले क्वालिटी आपको देखने को मिल रहा है। चलिए देख लेते हैं एक वीडियो और देखते हैं कि उसमें कैसा डिस्प्ले क्वालिटी हमको देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कलर्स काफ़ी शार्प हैं, काफ़ी वाइब्रेंट कलर देखने को मिल रहे हैं। कलर कॉन्ट्रास्ट और सैचुरेशन हमको प्रॉपर देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं Nokia 6 का डिस्प्ले का परफॉर्मेंस अभी तक हमको अच्छा देखने को मिल रहा है। तो ये था इसके डिस्प्ले का परफॉर्मेंस। चलिए चलते हैं सेटिंग्स में। सबसे पहले हम चलेंगे इसके अबाउट फ़ोन के सेक्शन में। यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं कि आपको मिलने वाला है एंड्रॉयड का 7.1 मीन्स नोगट, और ये स्टॉक एंड्रॉयड पे काम करता है। तो यहाँ पे फ़ोन को यूज़ करने का एक्सपीरियंस और भी अच्छा होने वाला है। यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पैच मिलने वाला है 1 जून 2017 का। चलिए चलते हैं इसके स्टोरेज की तरफ। तो यहाँ आप देख सकते हैं 32 GB का इंटरनल स्टोरेज में 9.96 GB यूज़ किया गया है। मीन्स ऑलमोस्ट आपको 22 GB स्पेस फ्री मिलेगा यूज़ करने के लिए। चलिए अब देख लेते हैं इसके फिंगरप्रिंट सेंसर का परफॉर्मेंस कैसा है। तो चलिए इसे मैं अपने फिंगर से रिसेट कर देता हूँ। तो ये मेरे फिंगर से रिसेट हो गया है। चलिए देखते हैं कि इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका फिंगरप्रिंट सेंसर का परफॉर्मेंस। हालांकि बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं है ये जो हमने देखे हैं रिसेंट में फ़ोन, बट हाँ हम ये कह सकते हैं कि अच्छा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल रहा है। और अच्छी बात ये भी है कि ये ऑफ स्क्रीन पे भी काम कर रहा है। चलिए चलते हैं इसके कैमरे की परफॉर्मेंस की तरफ। तो आपको बता दें इसमें आपको मिलने वाला है 16 मेगापिक्सल का रियर और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, और दोनों ही कैमरे में यूज़ किया गया है f2.0। तो यहाँ पे हमें लो लाइट कंडीशन में भी अच्छी पिक्चर्स देखने को मिल सकती हैं। चलिए करते हैं इसकी कैमरे की ऐप को ओपन। सबसे पहले चलते हैं इसकी सेटिंग्स में कि यहाँ पे आपको क्या क्या सेटिंग्स देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपास, स्पीड लेवल, ग्रेड, इन सारी सेटिंग्स को आप ऑन कर सकते हैं। हम चलेंगे इसके वीडियो सेटिंग में कि इसमें आपको हाईएस्ट कौन सी वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रियर कैमरे से आप फुल HD रेजोल्यूशन पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आपको 4K का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो चलिए लेते हैं कुछ पिक्चर्स और देखते हैं कि कैसा कैमरा क्वालिटी हमको देखने को मिलता है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं शटर की स्पीड काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। तो ये पिक्चर्स आप देख सकते हैं ये हमने लिए हैं Nokia 6 के रियर एंड फ्रंट कैमरे से। यहाँ पे आपको पिक्चर क्वालिटी अच्छी देखने को मिलेगी, लेकिन काफ़ी सारी पिक्चर में आपको नॉइज़ देखने को मिलेगा। मीन्स पिक्चर बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कलर कॉन्ट्रास्ट की तो वो भी आपको ठीक ठाक से देखने को मिलेंगे। तो अभी जो हमारा फर्स्ट इंप्रेशन है Nokia 6 के कैमरे को लेकर वो ठीक ठाक सा है। मीन्स कह सकते हैं कि इसका कैमरा आपको एवरेज देखने को मिलेगा। बात करें फ्रंट कैमरे की पिक्चर्स की तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा क्लियर पिक्चर आपको देखने को नहीं मिल रही, जबकि ये सारी पिक्चर ली गई हैं एक अच्छी लाइटिंग कंडीशन में। तो हम अभी यही कह सकते हैं कि Nokia 6 का कैमरा एवरेज है। बाकी देखते हैं आगे के कैमरा रिव्यूज़ में कि इसका कैमरा क्वालिटी कैसा निकल कर आता है। तो ये थी इसके कैमरे की परफॉर्मेंस। चलिए अब देख लेते हैं कि इसमें आपको कौन कौन से सेंसर्स का सपोर्ट मिलने वाला है। तो यहाँ आप देख सकते हैं आपको एक्सेलेरोमीटर सेंसर, मैग्नेटिक, जायरोस्कोप, प्रॉक्सिमिटी सेंसर, लाइट सेंसर, ग्रेविटी, ओरिएंटेशन, स्टेप काउंटर, मीन्स आपको ऑलमोस्ट सारे सेंसर्स का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको लाइट सेंसर और जायरोस्कोप सेंसर भी दिया गया है, वो काफ़ी अच्छी बात है। तो ये था Nokia 6 का अनबॉक्सिंग और क्विक रिव्यू। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। बात करें फ़ोन की परफॉर्मेंस की तो इसमें आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 430 चिपसेट, जिसका परफॉर्मेंस हमने देखा है एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। प्राइस के अकॉर्डिंग इसमें आपको कम हार्डवेयर वाली चीज़ें मिलती हैं, लेकिन अगर हम बात करें Nokia जैसे ब्रांड की तो यहाँ पे प्राइस जस्टिफाइड है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं गिव अवे की। तो आप में से किसी एक व्यूअर को मिल जाएगा फ़ोन। आपको करना है कुछ बेसिक से काम, आपको करना है इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, साथ ही छोड़ना है कमेंट सेक्शन में कमेंट। वो चाहे फ़ोन के बारे में हो सकता है या फिर हो सकता है चैनल के बारे में। ये कंटेस्ट चलेगा 14 सितंबर तक। 15 सितंबर को इसका रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा और ये रिजल्ट अनाउंस होगा हमारे फेसबुक पेज पे। तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यही था आज की वीडियो में। उम्मीद आपको पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपके उससे भी कोई सवाल है सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आगे कैसे वीडियो देखेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपसे मिलते हैं अगला ऐसे ही किसी वीडियो में। तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहे।